फ्रॉम जवारी। तो आज की जो प्रोडक्ट हम आपके लेके हैं HP की T450S लैपटॉप लेके आए हैं। सबसे पहले अगर आप हमारी लोकेशन विजिट करना चाहते हैं तो आप आ सकते हैं क्रिस्टल आर्केड, ग्राउंड फ्लोर, मुल्तान। या इन दोनों नंबर्स पे रब्ता कर सकते हैं, आपको तमाम लैपटॉप की मालूमात मिल जाएगी। लैपटॉप की बात करें तो T450S सीरीज हम आपके लेके आए हैं बैकलाइट कीबोर्ड के साथ, फिंगरप्रिंट स्कैनर के ऑप्शन के साथ। 14 इंचेस के अंदर ये लैपटॉप हमारे पास अवेलेबल है। लैपटॉप की कंडीशन की बात करें तो साफ सुथरी 10/10 कंडीशन के अंदर लैपटॉप आता है, मेड ब्लैक फिनिशिंग के अंदर, बैकलाइट कीबोर्ड के साथ। वाईफाई, ब्लूटूथ, कैमरा सारे ऑप्शन अवेलेबल हैं, फिंगरप्रिंट की कनेक्टिविटी अवेलेबल है। सबसे पहले तो मैं आपको इसकी स्पेसिफिकेशन चेक करवाता हूँ। Core i5 फिफ्थ जनरेशन के अंदर अवेलेबल है 2.30 गीगाहर्ट्ज के साथ। Core i5 फिफ्थ जनरेशन के अंदर 2.30 गीगाहर्ट्ज के अंदर ये हमारे पास अवेलेबल है। 8